बसमिल रकमी उर्दू अबला के कुछ वर्ड्स हैं हम लोगों को लिखने हैं पहला हमारे पास वर्ड है दीन मुबीन ठीक है तो ये दीन तो बड़ा आसान सा वर्ड है दार शरारती हरफ है कोई जोड़ नहीं बनेगा और बे नून बन वाला जोड़ बनेगा तो यह क्या बन जाएगा दीन अगला जो वर्ड है मुबीन वो थोड़ा सा मुश्किल है वो उसको लिखने में मसला है अगर वो मुबीन को हम कटा लिख लें कि मीम फिर बे फिर ये और फिर ये नून और कहें कि ये दीन मुबीन बन गया बाकी जो ठीक है लेकिन ये शक्ल है इसकी बे फिर ये और ये वाली शक्ल यही अगर सीन का जोड़ो मीम सीन मिस या मस हो तो ये वही वर्ड बन जाएगा सही है तो हमने पढ़ रखा है कि जहाँ पर सीन ना हो और शक्ल सीन वाली बन रही हो तो उससे बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं पर सीन ना हो और सीन की शक्ल बन रही तो वहाँ पर क्या बना लें शोशा बना लें तो देखिए शोशा कैसे बनेगा सर ये शोशा से बनेगा कि सर ये मीम है ये बे और बे के बाद क्या कर लें आप शोशा बना लें फिर देखें यहाँ से ये यह और नून वाला जोड़ लगा दें यानी कि बे नून बन वाला जोड़ लगा दे तो ये हमारे पास क्या वर्ड बन जाएगा मुबीन दोबारा देखें कैसे बनेगा मीम और ये बे हो गया बे के बाद हमने क्या बनाया शोशा बनाया और फिर आगे हमने क्या किया ये नून जन ये बे नून बन वाला जोड़ लगा दी ये क्या वर्ड बन गया मुबीन तो इसको लिखने में फ़र्क होता है ये सब ध्यान करना है अगला जी हमारे पास वर्ड है तयन ता, मत होना किस जगह पे किस जगह फिक्सिंग होना तयनती होना किस किसी किसी बंदे का किस जगह पर लग जाना ये है ठीक है किस चीज़ का किसी हक़ का इस्टेब्लिश होना है तो सबसे पहले तो हम लोग ये देखते हैं कि सर ये मुतयन कैसे लिखा जाएगा म, मुबीन की तरह का वर्ड है मीम बे था या मीम ते आ जाएगा ठीक है तो ये देखें मीम ये ते हो गया अब यहाँ से इसको ऊपर ले जाएं पीछे लेके आए ये आइन बन गया आइन के शोशा लगाएं ये लगाएं और ये नून लगा दें तो ये वर्ड क्या बन जाएगा मुतन अगर यहीं पर शुरू में मीम ना लगाएं तो यही क्या वर्ड बन जाएगा आपके पास तयन बन जाएगा तयन करना तो अगर देखें वो कैसे बनेगा ते है ये देखिए यहाँ से ते खत्म हुआ इसको ऊपर ले गए पीछे ले के आए और ये आइन बन गया इस आयन के यहाँ पे शोशा दें फिर ये और ये नून ये वर्ड क्या बन जाएगा तय इस तरह वर्ड हो सकता है तय ठीक है तो वो ज़रा देखें कैसे होगा तयन तो यूं होगा तयन ते ऊपर ले गए आइन ठीक है ये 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 नून अलिफ ना तो ये क्या वर्ड बन गया तयन बड़ा खुश खुश कहूंगा कि सर ये तयनात बन गया लेकिन मुझे बंदा कहेगा सर देखे ये देखें वाली शक्ल बन रही है और ये कानून के साथ जोड़ भी नहीं बनाया तो अगर ऐसे लिख देंगे देखें यहाँ भी शोशा बनना है यहाँ भी बनेगा अगर नहीं बनाएंगे तो ये क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा तो फिर सही कैसे लिखना चाहिए तयन देखें सही सर ऐसे लिखें कि सर ये ते है इसके ऊपर लिख गए आइन आइन के बनाए बाद शोशा ठीक हो गया फिर देखें ये ये और ये नून नूनफ ना और ये ते तय दोबारा देखते हैं कैसे है ते है ऊपर ले गया पीछे ले गया का शोशा ये ये और ये नून अलिफ ना और ये ते तो ये शोशा बनाना है लेकिन ये शोशा किन किन लोगों ने बनाना है किन लोगों ने ध्यान करना है जो दंदाने बनाते होते हैं जो दंदाने नहीं बनाते और कहते हैं कि सर ये ते है ये ऐन है ये ये है ये नून है ये अलिफ है कर लें जो करना है आपने तो फिर कुछ भी नहीं हो सकता उनका पल्ला करना है इस लिखाई से बचना है दंदाने बनाएं ये ये जो चीज़ें जो दरख्त खड़े कर देते हैं दरम्यान में इससे बचें अगला जी हमारे पास वर्ड है दरपेश या पेश ये सारे एक जैसे वर्ड हैं इनको अगर आप कट्ठा लिख दें यूं करके ये देखें पे फिर ये और ये शीन और ऐसे लगा दें बल्कि एक और भी आना चाहिए तो आप ये कर दें तो ये चीज़ आप लोगों की गलत हो जाएगी कैसे बोला कि सर ये देखें ये पे है फिर ये ये है फिर ये शीन है और ये ऐसे कर दें तो हजरात ये गलत हो जाएगा गिने एक, दो तीन चार पाँच इतने नहीं बनाने क्या करेंगे फिर सर शोशा शरीफ बनाएंगे क्या शोशा बनाएंगे पे और ये देखें अगले से ऊपर लेके शोशा बन गया ये देखें ये है और उसके बाद ये देखें शीन है अब ये आपके पास क्या वर्ड है दरपेश या पेश ठीक है इस तरह एक वर्ड होता है बीस तो 20 को भी डायरेक्ट ऐसे नहीं लिखा जाएगा बल्कि कैसे लिखा जाएगा जी बे के बाद शोशा बनेगा देखिए बे शोशा ये ये है और ये सीन है ये क्या वर्ड बन गया 20 इस तरह वर्ड होते हैं 19 गिनती में तो देखें अ ये नून का शोशा, ये ये और उसके बाद ये सीन 19 ठीक है लेकिन अगर यहीं पर गिनती का वर्ड हो ना 29 तो फिर क्या करेंगे फिर यूं काम करेंगे देखें अ ये नून और ये ते के बाद छोशा फिर बाकी वो ये ये है और ये सीन है अब ये वर्ड क्या है उनतीस वो देखो बंदा रहा था कि गिनती बताएँ तो गिनती थोड़ा सा भाई हज़रा लिखना मुश्किल काम है उसमें अगर टेक्निकली जाएंगे तो अच्छा खासा मुश्किल हो जाएगा इसलिए हम फिर पहले सात सात अल्फाज कर रहे हैं ठीक हो गया जी आगे चलें आगे चल दें अगला हमारे पास वर्ड है जी तारीफें क्या वर्ड है जी तारीफ़ें देखें ते है इसको ऊपर ले जाएँ पीछे ले आए और ये रे लगा दें सही है कि नहीं सही दोबारा देखें यहाँ से ते ख़त्म हुआ देखें इसको ऊपर पीछे और नीचे ये देखें एक ट्राइंगल बन गई है ठीक ते ऊपर पीछे ये नीचे ठीक अब यहीं से अल्फ़ लगा दें तो वर्ड क्या बन जाएगा तारफ़ यहाँ से मीम और ये रे यार लगा दें इस तरह का तो क्या बन जाए वर्ड क्या बन जाएगा तामीर वगैरह वगैरह खैर हमारा इस वक्त ये फोकस नहीं है हमने क्या लिखनी है वर्ड तारीफ़ या तारीफें बेसिकली तारीफें लिखने और तारीफे को लिखने में मसले मसाइल तो देखें ते तेन ये रे ये देखें ये ये है ये फे है यहां तक क्या वर्ड बन गया तारीफ अब देखिए आपने काम क्या करना है फे के बाद बनाना है शोशा और ये और ये नून ये क्या वर्ड है तारीफे आइए बात समझ के नहीं आई दोबारा देखें कैसे होगा ते आइन रे फिर देखें ये ये है ये फे है फे का शोशा है ये है और ये नून है ये वर्ड क्या है तारीफ़े। सेम ये जो ये फे वाला हिस्सा है फे की जगह काफ लगा यहीं पर वर्ड यकीन बन जाएगा ये काफ शोशा ये और नून ये वर्ड क्या बन जाएगा यकीन तो तारीफ़े और यकीन ये बात समझ आया? और आइन लफ्स के दरमियान कैसे बनाना है ये लिखानी पहले पढ़ी पढ़ी जी आगे चले आगे चलते हैं जी अगला जी हमारे पास वर्ड है जो हम लोग लें वो है जी नबियों व्यस्त होता है जब होता है ना अंबिया ठीक है लेकिन चले नबियों भी वर्ड ये होता है तो कैसे बनेगा आप सर इसको कठन लिखना कि ये नून ये बे ये ये और ये वो ऐसे नहीं कर देना अगर आप ऐसे कर देंगे तो ये हजरात गलत हो जाएगा क्यों सर इस को देखें तो ये तो एक किस्म का सीन व सू बना पड़ा है ये सीन व सो बना पड़ा है तो जहां पर सीन की शक्ल ना हो और गुमान सीन का हो रहा हो तो वहां पर क्या करते हैं वहां पर शोशा बनाते हैं तो देखें नबियों कैसे बनेगा देखें ये नून ये शोशा फिर देखें ये बे और ये ये व्यों और आगे नून ना नबियों। आई बात समझ दोबारा देखें कैसे होगा नून शोशा बे और ये यो नबियों ऐसे नहीं लिखना तो आप यूं समझें नून ये मद वाला जोड़ और ये जो आपको तरीका खुश है मतलब कहने का बस ये सारे के, हर केस में क्या बन रहा है धंदा ही बन रहा है सिर्फ नून से पहले क्या बनाना है शोशा बनाना है सेम यही स्ट्रक्चर है अगर वर्ड लिखना हो बेटों क्यों देखिये नबियों में भी क्या है नून है फिर हमारे पास क्या है बे है फिर मेरे पास क्या है छोटी ये है और फिर मेरे पास क्या आ रही है वाह आ रही है यही है ना और अगर मैं वर्ल्ड कहूं बेटों तो वहां पर भी क्या है वहाँ से पहले पहले क्या है बे फिर ये और फिर टे देखें यहां पर नंबर ऑफ दंदाने जो है वो क्या है दोनों सूरतों में सेम है अगर दोनों सूरतों में सेम है तो सेम यही शक्ल बनेगी किसकी बेटों की भी तो देखें ये बेटों कैसे लिखा जाएगा सर ये बेटों ऐसे लिखा जाएगा सर ये बे बे का शोशा फिर क्या होगा ये ये और ये टे वटों दो लगा ये के ये टेवाटो और आगे नून बुनना बेटो दोबारा देखें जी कैसे बनेगा बे शोशा ये ये और ये टे ठीक है दोबारा बे ये देखें ये वाला ऐसा किसको कर रहा है ये को फिर ये किसको जाये कर रहा है टेवाटो को ठीक है ये मैंने आपको अलग अलग करके बना के दिखा दिए तो देखें कैसे बनेगा बे ये ये, ये और ये टेवटो ये क्या वर्ड है बेटों लेकिन अगर यहीं पर वर्ड हो बेटियों तो फिर थोड़ा सा मसला बन जाएगा कि बेटियों जो है वो बेटों या नबियों से लिखना थोड़ा सा फर्क आएगा क्यों वजह क्या है सर देखें बेटों में क्या है बे ये टे और वाव का जोड़ है लेकिन जब बेटियों आता है तो वाव से पहले एक ये और भी आ जाएगी ठीक है जब एक ये और भी आएगी मतलब उस सूरत में बेटियों की सूरत में देखें बे छोटी ये फिर टे और फिर छोटी ये यहां तक आ और उसके बाद वह आ रहा है एक चीज एक्स्ट्रा है तो सेम सिर्फ एक काम करें आप बेटों में जो हमने वर्ड लिखा है धंधा एक लफ्ज के बाद बनाया था यहाँ पर एक लफ्ज आगे चला दें बाकी सारे का सारा सेम रहेगा तो देखिए बेटियों कैसे लिखा जाएगा यूं लिखा जाएगा ये देखे, देखें बे और ये ये सॉरी बे और ये ये अगला काम वही है ये टे और ये ये तो ये क्या वर्ड बनेगा बेटियों ठीक है एक दफा फिर देखें एक दफा फिर देखते हैं कैसे बनाया सर ये देखें सर ये बे ये ये।, ये ये, ये टे और ये ये वर्ड क्या है बेटियों है लेकिन अगर बेटो लिखना हो तो सिंपल क्या करें बे के बाद आप लोग क्या बना दें शोश बना दें और ये ये, ये, ये और ये टे वर्टो बात समझ आ रही है मैं अगेन अपनी अर्ज़ रिपीट करूंगा ये जितनी मैंने कहानी बताई है ये उन लोगों के लिए है जो लोग धंदाने बनाते होते हैं जिन लोग जो लोग और उनकी राइटिंग अच्छी होती है साफ होती है उनकी मज़ीद नीट करने के लिए जो लोग धंदाने नहीं बनाते वो सारे एक जैसा लिख देते हैं तो उनको कहें बेटों लिखो या नबी लिखो कहेंगे ऐसा ये बे है ऐ ये ये है ए ये टे है ए ये वाह है और अगर उन्हें कहें बेटियों लिखें तो फिर सर कहेंगे सर ये बे फिर ये फिर ये, फिर ये फिर ये टे फिर ये ये और फिर ये वा है ना जी पता नहीं क्या बना पड़ा होता है तो पहले पहला स्टेप तो है कि इस चीज से जान छुड़ाए ना आप इस चीज से जान छूटेगी देखिए हर वर, हर जगह आपने शोषण बनाया पड़ा है ठीक तो बंदा कहे जी सर जी मैं तो हर जगह शोषा बनाता हूँ आप जकना बताते हजरात दंदाने बनाए पहले तो आप समझ लीजिए ये दंदाना होता है कि सर मुझे इस स्टेप में ऊपर से नीचे लिखना सीखना है फिर मेरी राइटिंग नीट हो जब ये नीट हो जाएगी फिर उसके बाद कहाँ शोशा बनना है कहाँ ददाना बनना है ये टेक्निकलिटीज बाद बात आगे चलें आगे चलते हैं अच्छा अगला हमारे पास वर्ड है वो है जी खातमबी जी अजत मोहम्मद आखिरी नबी नबियों में से सबसे आखिरी नबी खातमबी जी तो देखिए खातम तो बड़ा आसान सा वर्ड है कि जीम जा वाला है जीम हम तख्ती पढ़ चुके हैं ठीक है तो क्या करना है जीम की शक्ल तिरछी बनाएं और यहां से अलिफ लगा दें तो ये बन गया अब ते और मीम का जोड़ है तो बे के खानदान का मीम के साथ जोड़ बना था वही ते के खानदान का मीम के साथ जोड़ है तो सारी बे मतलब बे के खानदान में ते आ रहा है तो क्या करें ये सर एक जेर वाले जोड़ लगाएं ये नुकता लगाएं घुमा नुकत के बाहर ले लें आसान हाँ तो, सा वर्ड है कैसे कि देखें मीम कैसे लिखते हैं दो दो नुकते बराबर लाइन लगाएं और इसको घुमा के बाहर लें इसी के ऊपर क्या करते हैं शुरू में एक जेर लगा ते मीम तुम या बे मीम बम या नून मीम नम वगैरह वगैरह सारे जोड़िए बनते हैं ठीक है तो हमने वर्ड क्या लिखना है खातम तो खातमीन अब इस खातम में कोई मसला नहीं है कहा मसला है अनबीन में मसला है अच्छा एक तो चूंकि अरबिक से वर्ड लिया गया तो उसको अलिफ और लाम भी आएगा तो इधर जोड़ चक्कर कैसे बनेगा सर ये अलिफ है ये तो जोड़ के अंदर नहीं आ रहा है जोड़ के अंदर क्या क्या आ रहा है लाम आ रहा है फिर क्या आ रहा है नून आ रहा है फिर क्या आ रहा है बे आ रहा है फिर दो दफा छोटी ये आ रही है और फिर उसके बाद उसके साथ क्या आ रहा है नून आ रहा है तो देखिए बड़ा लंबा चौड़ा किस्म का जोड़ है अगर इसको हम कट्ठा लिख दे को तो ये थोड़ा सा गलत लगेगा कि कैसे ये लाम ये नून ये बे ये ये फिर ये ये फिर ये नून के साथ जोड़ अब जरा सीन एक भी नहीं है और एक दो तीन चार पाँच छह इतने सारे नहीं बना सकते तो फिर क्या करें इसको सर की शोशे बनाए हम लोग काम करते हैं तीन दिन के बाद शोशे बना लेते हैं और तीन और तीन सात है ना तीन और तीन और एक अलग कर लेते हैं तो कैसे करेंगे सर यूं करेंगे ये अलेफ ये लाम ये नून और ये शोशा ये देखें ये नून और ये बे बन गया अब ये देखें ये और ये ये और यहाँ से फिर जोड़ लगाए और ये कर दें ये हमारे पास वर्ड क्या है को बात पहले पढ़ी, दोबारा देखें दोबारा देखें कैसे बनेगा इस हिस्से में कोई मसला नहीं है ये लाम और ये नून का शोशा ये बे और ये ये और फिर ये ये ये, ये।, ये देखें ख़ातमनबीन सल्ला ठीक हो गया को कहानी पले पढ़ी को नहीं पले पढ़ी तो ये हमारे आज के वर्ड्स है कुछ हमने मुश्किल वर्ड्स कुछ आसान वर्ड लिखे हैं ठीक है इनको एक दफा लिखें प्रैक्टिस करें इनशाला अगले लेक्चर में आपसे मिलते हैं लेकिन ये लिखेंगे तो आएंगे ठीक है अल्लाफिज